It's a slight drizzle outside the ITC Moraya Hotel in Lutyens, Delhi, but every cricket fan is thankful that the drizzle did not take place in any of the crunch matches which India played at the T20 World Cup, in which the Indian team has lifted the trophy and they are back in India. Currently, they are staying at this hotel and they are going to proceed to Mumbai in the afternoon after meeting Prime Minister Narendra Modi. The cricket team is going to hold a roadshow today evening, and a huge fervour and welcome is expected for them on the streets of India's financial capital. However, there are still fans who are standing outside the ITC Moraya Hotel in Delhi. Several fans we spoke to in course of the day told us that though there is some degree of sadness, a tinge of sadness over the retirement of Rohit Sharma, Virat Kohli and Ravindra Jadeja from T20 cricket, but of course it holds huge promise as there would be three new vacancies created for several young players, promising players waiting in the wings who are going to join the T20 team. Speaking of individual performances, many players, of course, like Sanju Samson and Yuzvendra Chahal did not get a chance to play in the World Cup, but several other players had displayed their team spirit as well as individual performances which stood out as far as India's victory and their contribution is concerned. Speaking of individual performances, Rohit Sharma remained consistent throughout the World Cup. Virat Kohli, he shone in the final, and he actually showed it to the world that the reason why he was there in the team was justified in the final. Speaking of the balance of the team, Rohit Sharma and Rahul Dravid, the coach of the Indian team, had made amends after India lost the 2023 50 over World Cup finals to Australia. They ensured that a better balance was made in the team. They kept more all-rounders and three spinners particularly. They took a chance, of course, which turned out to be very positive for India, given the fact that Kuldeep Yadav bowled really well throughout the World Cup, and it was only the final in which the spinners did not work. Also, Hardik Pandya, he had shown, despite all degree of criticism being hurled at him, and also lackluster performances in the IPL, he left them behind to ensure that he not just performed with the bat but also with the ball, which was notably seen in the final. Also, Suryakumar Yadav's catch is something which would be remembered for decades, not just by Indians but by all cricket lovers across the world. Rishabh Pant, recuperating after an injury, actually showed the reason and justified his presence in the team. He had re-entered the team after nursing injuries he had sustained during a car accident. Several other performances, individual performances, as well as bowling performances, notably by Jasprit Bumrah and Arshdeep Singh. They actually formed the backbone of India's pace attack. Jasprit Bumrah was absolutely unplayable in most of the matches, and something which is demonstrated by the fact that his economy rate is less than 5.5 per over, which actually is an economy rate which bowlers have in ODI cricket. So that's something which very well demonstrates how well he bowled. Arshdeep Singh was also unplayable in several matches, and overall it was a cohesive and united performance by the Indian cricket team, and deservingly so. They are going to get a rousing welcome not just in Delhi but even in Mumbai today. Delhi, where currently the Indian team is staying. It's going to come out in some time and is going to proceed to the PM's residence. We have with us a very special fan who has been trailing the Indian team ever since they landed at the Delhi airport. Mr. Ram Babu, अपने बारे में बताइए. आप हमें ये भी पता लगा है आप बॉम्बे जाने वाले हैं और आप टीम के साथ आए थे. किस तरीके का फर्वर देख रहे हैं इस बार जीत हासिल हुई है इंडिया को. हालांकि आपने MS धोनी की शर्ट पहनी हुई है, लेकिन इस बार रोहित शर्मा की कैप्टनसी में जीत हासिल हुई है इंडिया को. बिल्कुल जी, मेरा नाम रामबाबू है. आई एम धोनी फैन, बट टीम इंडिया के लिए जो भी मूवमेंट रहता है उसको कैप्चर करते हैं. मैचेस रहते हैं वहाँ पे भी हम लोग जाते हैं, तो कंटिन्यू टीम के साथ जुड़े रहते हैं. कोई भी मूवमेंट रहो, अभी वर्ल्ड चैंपियन टीम बन के आई है तो रात को 1 बजे से मैं वहाँ बैठा हूँ एयरपोर्ट के बाहर, और कॉस्ट्यूम में लगाया, रेडी हुआ, और वहीं से ही सिलसिला जब टीम आई तो वहीं से तिरंगा वेव करते हुए टीम का स्वागत किया. सभी खिलाड़ियों ने प्रशेक हैंडशेक किया, हिलाया, और कुछ खिलाड़ियों ने पिक्चर्स भी लिए. तो बहुत खुशी की बात है, वर्ल्ड चैंपियन 17 साल बाद टीम इंडिया बन के आ रही है, और 2007 के बाद वो सूखा खत्म हुआ. और रोहित शर्मा एक ऐसे कप्तान जो क्या अब तीसरे कप्तान हो गए जिन्होंने T20 वर्ल्ड कप को जिताकर एक नाम जोड़ लिया धोनी सर और कपिल सर के साथ, तो बहुत बड़ा मूवमेंट है. तो इस मूवमेंट को कैप्चर करने के लिए हर एक पल हर एक सेकेंड टीम के साथ रहना और यहाँ से मुंबई जाना, रोड शो होना और उसका हिस्सा बनना मेरे लिए लाइफ टाइम अचीवमेंट रहेगा.
धूप और छाओ एक तरीके से मिक्स है जिंदगी की तरह। एक तरफ जीत हासिल हुई है, दूसरी तरफ तीन दिग्गज प्लेयर जो है उन्होंने अपनी रिटायरमेंट घोषित करी है T20 से। हालांकि ODI और टेस्ट क्रिकेट में अभी भी उनकी इनिंग्स जारी रहने वाली है। किस तरह देखते हैं इसे, यंगस्टर्स को मौका जरूर मिलेगा, लेकिन अब हम फिर से T20 क्रिकेट की फील्ड पर रोहित शर्मा, विराट कोहली और रविंद्र जडेजा को नहीं देख पाएंगे? बिल्कुल, बड़े नाम जो होते हैं बहुत इमोशनल नाम होते हैं, जिनको दूर दूर से लोग देखने आते हैं, जिनको अपना आइडल मानते हैं कि यार हम एक बारी रोहित को देख लें, विराट को देख लें, रविंद्र जडेजा को देख लें, महेंद्र सिंह धोनी जी को देख लें, तो वो बड़े नाम छोड़ के जाते हैं तो बड़ा दुख रहता है। लेकिन अभी वो दुख अभी झलक नहीं रहा है, क्योंकि T20 वर्ल्ड कप जीत के आए हैं तो वो महसूस नहीं हो रहा है। उस खुशी में सब लोग हैं कि हम लोग वर्ल्ड चैंपियन बन गए, लेकिन कुछ समय के बाद ये महसूस होगा फैंस को, यार विराट नहीं है, यार विराट होता तो ऐसा होता, रोहित पाजी होते तो ऐसा होता, लोग याद रखेंगे, क्योंकि ये नाम भुलाने वाले नाम नहीं है, बहुत बड़े नाम है। और इन्होंने चने चबा दिए बॉलरों को अपनी कप्तानी बॉलिंग बैटिंग से, तो अलग ही माहौल रहता था इनका। लेकिन यंगस्टरों को मौका मिलेगा, वो भी चाहेंगे हम टीम इंडिया को ऊपर तक लेके जाएं, हम भी विराट जैसा नाम बनाएं, रोहित जैसा नाम बनाएं, लेकिन हिंदुस्तान के क्रिकेट को ऊपर लेके जाएं। हम तो एज द फैन यही दुआ करेंगे हिंदुस्तान की क्रिकेट ऊपर जाए और विराट और रोहित जैसे नाम बना के हिंदुस्तान का नाम और बड़ा करे और T20 वर्ल्ड कप हिंदुस्तान लेके आए। सुबह से यहाँ बारिश हो रही है, सभी इस बात का शुक्र मना रहे हैं कि बारिश यहाँ हो रही है, वहां नहीं हुई जब इंडिया खेल रहा था। इंडिया के कोई भी इंपॉर्टेंट मैचेस जो है वो बारिश के कारण रद्द नहीं हुए या प्रभावित नहीं हुए। अब दूसरी तरफ अगर हम देखें, अब कई नए प्लेयर्स को चांस मिलने वाला है और यहाँ पर भी केवल स्टार प्लेयर्स के अलावा कई प्लेयर्स ने अहम भूमिका निभाई है, भले ही हर्षदीप सिंह हो, सूर्य कुमार यादव हो। किस तरह देखते हैं टीम स्पिरिट को, टीम बॉन्डिंग को, जहां एक तरफ IPL में एक दूसरे के विरुद्ध खेलते नजर आते हैं, एकजुट होकर भारतीय टीम में सब लोग खेले हैं, जीते हैं, किस तरह देखते हैं आगे टीम बढ़ती हुई, किन यंगस्टर्स पे आपको दिखता है कि आगे प्रभाव डाल सकते हैं क्रिकेट में? बिल्कुल, एज अ यंगस्टर सब लोग को पता है, क्योंकि वो भी सीनियर्स के साथ खेले हैं, कोचेज रहे हैं, राहुल द्रविड़ रहे हैं, अभी नए कोचेज आ जाएंगे, गंभीर आ जाएंगे, तो वो अलग ही माहौल बनेगा। जैसे उन्होंने सीखा है, सीनियर से सीखा है, उसी चीज को कंटिन्यू रखेंगे। कुछ अभी गंभीर अपनी जो नई लेके आए हैं, नए कोच बनेंगे और यंगस्टरों को अब का अब लेके जाएंगे, कोई डाउन तो वो करेंगे, वो भी जाते हैं इंडियन क्रिकेट को ऊपर लेके जाना। और यंगस्टर का इतना कॉम्पिटिशन है, क्योंकि कोई भी खिलाड़ी एक से ऊपर एक है, और जायसवाल हो गए, शुभमन गिल हो गए, और रिंकू सिंह हो गए, शिवम दुबे जी हो गए, मतलब बहुत यंगस्टर हैं और वो परफॉर्म करने के लिए बेकर आ रहे हैं। और ऋषभ पंत भी एक बड़ा नाम है, क्योंकि जो क्या एक पुरानी जिंदगी को गिव अप, मतलब जीत के आए, एक जिंदगी हासिल किया और उन्होंने वर्ल्ड कप जीता, और ऐसा लगा नहीं नए ऋषभ पंत उभर के आए हैं, तो उनमें भी एक कप्तानी का दिख रहा है यंगस्टर का। हम देखने वाले हैं जो प्रोसेशन निकलेगा आज, वो तो मुंबई में निकलने वाला है, लेकिन अगर हम उसकी झांकी यहां देख सकें तो कृपया हमारे दर्शकों को वो दिखा दीजिए। बिल्कुल बिल्कुल, ये झांकी तो कंटिन्यू रहेगी, लेकिन यहां से ही एयरपोर्ट से स्टार्ट रहा है, तो बिल्कुल इंडिया के लिए वर्ल्ड चैंपियंस बन के आया, तो हम भी चाहेंगे हिंदुस्तान का झंडा लहराना चाहिए इंडिया के लिए नाम पे, तो बस यही कहेंगे, इंडिया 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 इंडिया, भारत माता की जय। So that's exactly the fervor being displayed by this fan out here. Of course, this is just a glimpse. This is just a trailer. The entire procession, the entire roadshow is going to be carried out in Mumbai this evening, and huge crowds are expected to be there. Huge fervor is expected to be there as the entire nation is welcoming the Indian cricket team back to India after they have lifted the T20 World Cup. In Delhi with video journalist HK Patra, this is Abhimanyu Sharma for CNBC TV 18.